वेलकम बैक टू डिम्पल्स किचन। तो डिम्पल्स किचन में आपका स्वागत है। आज की वीडियो होने वाली है 5 टाइप्स ऑफ पराठास। क्योंकि सर्दी का मौसम है तो ब्रेकफास्ट में पराठे अच्छे लगते हैं, तो इसलिए मैंने कुछ अलग से इन्वेंट करा है। क्योंकि आलू का पराठा, प्याज पराठा, गोभी पराठा, मूली पराठा, मेथी पराठा ये तो बहुत कॉमन है, ये हर घर में बनते होंगे। लेकिन मैंने कुछ अलग से इन्वेंट करा है, तो सोचा कि आपके साथ भी शेयर करूं। तो चलते हैं फिर किचन में। तो पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाते हैं। आटा लगाने के लिए हमें चाहिए 1 कटोरी आटा, 1 कटोरी मैदा, दही, घी, मैंने देसी घी लिया, नमक, अजवाइन और थोड़ा सा पानी। आटा और मैदा मिक्स कर लेते हैं। इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक और थोड़ी सी अजवाइन, 2 चम्मच घी और 2 चम्मच दही डालेंगे, इसलिए कि आटा थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और पराठे हमारे अच्छे बने, कुरकुरे बने, सॉफ्ट बने। आटे को हम अच्छे से मल लेंगे। जितना हम अच्छे से आटा मलेंगे उतने ही अच्छे हमारे पराठे बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे पराठे। तो आटा तो हमारा रेडी हो गया। अब हम इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ेंगे। इस पे लगाएंगे थोड़ा सा घी और इसको हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। तो आज हम बनाएंगे 5 तरह का पराठा। पनीर पराठा, दाल वाला पराठा, चीज बर्स्ट पराठा, वेजिटेबल पराठा और चिली गार्लिक पराठा। देखिए आटा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है बहुत अच्छे से। तो अब हम बनाते हैं इसके पराठे। आटे को हम डिवाइड कर लेंगे क्योंकि हमने 5 टाइप्स ऑफ पराठा बनाना है, तो हम इसको 5 हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। ये हमारे 5 पेड़े हो गए। तो सबसे पहले बनाते हैं हम पनीर पराठा। पनीर पराठा बनाने के लिए मैंने पनीर कद्दूकस कर लिया है। इसके साथ मैंने लिया है प्याज और स्प्रिंग अनियन में से जो पीछे ग्रीन ग्रीन होते हैं स्प्रिंग, वो मैंने लिए हैं। और साथ में मैंने लिया है धनिया। तो इनको हम मिक्स कर लेते हैं। इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा सा नमक, भुना हुआ जीरा और बारीक पिसा हुआ धनिया। साथ में डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च। अजवाइन हमने आटे में डाल दी थी, इसलिए अजवाइन नहीं डालेंगे। और इसको मिक्स कर लेंगे। गैस ऑन कर लेते हैं। रोटी थोड़ी सी बेल के इसमें हम पनीर की स्टफिंग करेंगे और इसको हम बंद कर लेंगे। जैसे नॉर्मल हम रोटी बनाते हैं, पराठे बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही हल्के हाथ से इसको बेल लेंगे ताकि स्टफिंग जो है वो बाहर ना आए। इसलिए हमने इसको बहुत धीरे धीरे, बहुत हल्के हाथ से बेलना है। इसको हाथ पे लेके तवे पे डाल देते हैं। तवा हमारा गर्म हो गया है, साइड पलट देते हैं। मैंने फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखी है, इसलिए कि पराठा हमारा अच्छे से पक जाए, कुरकुरा बने। घी लगा के अच्छे से सेक लेंगे। बहुत ही अच्छा सॉफ्ट कुरकुरा, बहुत ही प्यारा बना है ये हो गया हमारा पनीर पराठा। अब हम बनाएंगे वेजिटेबल पराठा। तो वेजिटेबल पराठा बनाने के लिए मैंने लिया है ब्रोकली, बंद गोभी और गाजर। इन तीनों को मैंने कद्दूकस कर लिया और मिक्स कर दिया और इसमें थोड़ा सा प्याज और हरा धनिया, सबको मिक्स करके इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा जीरा और लाल मिर्च। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और इसमें मैं डालने वाली हूँ ये पीरी पीरी मसाला, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसका। और साथ में इसमें मैं मिक्स करूंगी थोड़ी सी चीज। तो अब हम बनाते हैं वेजिटेबल पराठा।
थोड़ा सा बेल लेंगे रोटी को और इसमें डालेंगे जो हमने वेजेस कद्दूकस करके ली थी, क्योंकि सब्जियां बच्चे वैसे तो खाते नहीं है, तो इसलिए पराठे की फॉर्म में उनको खिलाने की कोशिश है कि पराठे में उनको पता भी नहीं चलेगा कि इसमें क्या स्टफिंग है। अब इसको हम बेल लेंगे। हाथ में उठा के हम तवे पे डाल देंगे। एक साइड से पराठा पक गया है, इस पे घी लगा के हम इसको पलट देंगे। पराठा हमारा बन गया, अब हम इसको काट लेते हैं। देखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है, इतनी अच्छी चिकनी आई है इस पे बहुत, क्योंकि अच्छे से सिक गया है ये, और जो इसके अंदर चीज है वो भी अच्छे से मेल्ट हो गई है और बहुत ही अच्छा लग रहा है ये पराठा। अब इसको उठा के प्लेट में रख लेते हैं। तो ये हो गया हमारा वेजिटेबल पराठा। अब हम बनाते हैं दाल वाला पराठा। ये चने की दाल मैंने बॉईल करी है, इसमें डालेंगे हरा प्याज, ये स्प्रिंग अनियन जो आते हैं, हरा धनिया, और साथ में मैंने ये लिया है अदरक। इसको मैंने कद्दूकस करके लिया है, क्योंकि अगर मैं काट के लूंगी तो वो बच्चे खाएंगे नहीं, क्योंकि उनके मुंह में आता है तो पता चल जाता है, तो इसलिए मैंने कद्दूकस करके लिया है। क्योंकि चने की दाल में अदरक का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा जीरा पिसा हुआ, लाल मिर्च, और इसमें डालेंगे काली मिर्च। इसमें काली मिर्च का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसको हम मिक्स कर लेते हैं, और इसमें भी मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी चीज, ताकि पराठा हमारा बहुत सॉफ्ट बने। अब पराठा बेल लेते हैं, थोड़ा सा बेल के इसमें डालेंगे दाल का बैटर जो हमने रेडी करा है। स्टफिंग ज्यादा डालनी है ताकि अच्छा टेस्ट आए, खाली खाली ना रहे पराठा। जितनी ज्यादा स्टफिंग डालोगे उतना ज्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसको भी हम हल्के हाथ से बेल लेंगे, क्योंकि हमने ज्यादा स्टफिंग करी है, इसलिए बहुत धीरे धीरे बेल लेंगे कि फट ना जाए पराठा। अगर पराठा फट गया तो फिर सेकने में दिक्कत होगी, क्योंकि दाल बाहर आ जाएगी, तो पराठा अच्छा नहीं बनेगा और मजा भी नहीं आएगा। अब हाथ में लेके इसको तवे पे डाल देते हैं, साइड पलट लेते हैं, एक साइड पे घी लगाएंगे और इसको पलट कर अच्छे से सेक लेंगे। पराठा बहुत ही सॉफ्ट बन रहा है। पराठे के साथ आप चाय पियो या दूध पियो या फिर कॉफी लो, बहुत ही मजा आएगा पराठे खा के। देखिए पराठे पे चितरी आ गई, इसका मतलब कि बहुत अच्छे से सिक गया है पराठा। मैंने एक साइड पे ही घी लगाया है, क्योंकि अगर दो साइड पे घी लगाओ तो वो बहुत हैवी हो जाता है। एक तो पराठा ऊपर से वो भी दो साइड से तला हुआ, तो बहुत हैवी हो जाता है, और हाथों पे घी आए तो वैसे ही बच्चे खाते नहीं है। इसको हम काट लेते हैं। इतना फूल रहा है क्योंकि इसमें चीज भरी हुई है। ये हो गया हमारा दाल वाला पराठा। अब हम बनाएंगे चिल्ली गार्लिक पराठा। तो चिल्ली गार्लिक पराठा बनाने के लिए मैंने लिया है ग्रीन चिल्लीज। ये देखिए मैंने बहुत बारीक काटी है, ताकि मोटी अगर काटूंगी तो वो मुंह में आएगी तो उसका मतलब मजा भी नहीं आएगा। और ये मैंने लिया गार्लिक, ये भी बहुत ही बारीक कट है, क्योंकि कई बार गार्लिक सबको पसंद नहीं आता, तो ये मैंने इतना बारीक काटा है कि किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये चिल्ली गार्लिक पराठा है। इसके साथ मैंने लिया हरा धनिया और साथ में लिया मैंने चीज। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी काली मिर्च। इसमें हम रेड चिल्ली नहीं डाल रहे, क्योंकि ये ऑलरेडी चिल्ली पराठा है, तो इसमें हम रेड चिल्ली नहीं डाल रहे। तो चलिए बनाते हैं पराठा। एक पेड़ा लेंगे, उसमें ये मैं पूरी की पूरी स्टफिंग डाल रही हूँ। मैंने इसमें एक चिल्ली बहुत ही जो बारीक काटी है और 4 पीस गार्लिक के बहुत ही बारीक कटे हुए, और साथ में मैंने धनिया और हरा प्याज जो होता है स्प्रिंग अनियन, उसके बैक में जो ग्रीन ग्रीन होते हैं स्प्रिंग्स, वो मैंने लिए हैं। बस और कुछ नहीं डाला इसमें, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा चीज है
तो ये बहुत ही अल्टीमेट पराठा बनने वाला है। इसको भी हम अब तवे पे डालते हैं, पलट लेते हैं। इसको मैं बहुत स्लो सेक पे बना रही हूँ क्योंकि इसके अंदर चीज है ना, तो उसको टाइम लगता है मेल्ट होने में। अगर हम बहुत हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो मजा नहीं आएगा, कच्चा रह जाएगा और चीज जो है वो मेल्ट नहीं होगी। बहुत ही सुंदर बन रहा है ये तो पराठा, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। मैंने देसी घी लिया है पराठे के लिए क्योंकि पराठे देसी घी के ही अच्छे लगते हैं। अगर हम रिफाइंड ऑयल लगाएं तो मजा ही नहीं आता उसका। तो अब पलट लेते हैं। आई मस्ट से कि एक ट्राई तो बनता है, आप घर में जरूर ट्राई करें ये चिल्ली गार्लिक पराठा। इसको भी प्लेट पे ट्रांसफर करते हैं। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है और चिल्ली की अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही बढ़िया बना है, बिल्कुल चीज, एकदम चीजी पराठा बना है। अब ये लास्ट में हम बनाने वाले हैं चीज बर्स्ट पराठा। आपने कभी खाया है ये चीज बर्स्ट पराठा? आज मैं खिलाने वाली हूँ आपको चीज बर्स्ट पराठा। तो चीज बर्स्ट पराठा बनाने के लिए ये मैंने लिया है चीज, कद्दूकस करके रखा था। इसमें डालेंगे स्प्रिंग अनियन, क्योंकि सर्दी का मौसम है तो स्प्रिंग अनियन इसी सीजन में आता है तो बहुत ही अच्छा लगता है, हर चीज में डालना चाहिए। और ये मैंने ली है गाजर और भरी कटी हुई थोड़ी सी शिमला मिर्च और हरा धनिया, और इसमें मिक्स करेंगे जैसे आप पिज्जा पे डालते हो चिली फ्लेक्स। तो ये मैंने लिए हैं मिक्स हर्ब्स, ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च। इसमें भी मैं रेड चिली नहीं डाल रही क्योंकि मैंने चिली फ्लेक्स डाल दी हैं। इसको मिक्स करके पराठा बनाते हैं। आई एम श्योर ये सबसे टेम्पटिंग बनेगा क्योंकि जो चीज लवर है उनको तो ये बहुत ही पसंद आने वाला है। तो ये हमारा एक लास्ट पेड़ा है, इसमें हम लोग बहुत सारी चीज डालने वाले हैं। जैसे आप पिज्जा खाते हो चीज ओवरलोडेड, ऐसे ही हम पराठा भी बनाएंगे चीज ओवरलोडेड। अब इसको हम अच्छे से भर के फोल्ड कर लेंगे। अब इसको बहुत हल्के से बेलना पड़ेगा। अब इसको हम तवे पे डालते हैं, पलट लेते हैं, इस पे भी घी लगा के इसको अच्छे से पकाते हैं। ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। मिक्स हर्ब्स डाले हैं मैंने इसमें, तो वो बिल्कुल पिज्जा वाला टेस्ट आ रहा है क्योंकि रोज रोज तो पिज्जा खाया नहीं जाता। तो एक बार ये पराठा आप खाओगे ना तो पिज्जा खाना भूल जाओगे। गैस बंद करके इसको अंदर से काट लेते हैं। बहुत ही बढ़िया बना है ये, एकदम फूल के बना है क्योंकि इसके अंदर जो चीज है ना वो सारी मेल्ट हो गई है। बहुत ही चीजी पराठा है। अब इसको हम एक प्लेट पे ट्रांसफर करते हैं। ये देख सकते हो आप, चीज ओवरलोडेड, बिल्कुल पिज्जा वाली फ्रेग्रेंस है, बिल्कुल पिज्जा वाला टेस्ट आ रहा है क्योंकि इसमें बहुत चीज है, सारी वही चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, मिक्स हर्ब्स। बहुत ही मजेदार पराठा लग रहा है ये। तो ये हो गए मेरे 5 टाइप्स ऑफ पराठास। ये है चीज बर्स्ट पराठा, ये है दाल पराठा, ये चिल्ली गार्लिक पराठा, ये पनीर पराठा, मिक्स वेजिटेबल पराठा। तो गाइज ये बनाए हैं मैंने 5 टाइप्स ऑफ पराठास। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि कौन सा पराठा आपको ज्यादा अच्छा लगा। आई होप कि आपको पांचों के पांचों तरह के पराठे अच्छे लगे हों और आप आलू पराठा, गोभी पराठा छोड़ के डेली ये खाएं तो मजा ही आ जाए। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, मेरी वीडियो पे कमेंट्स कीजिए और मुझे जरूर बताइए कि आपको कौन सा पराठा ज्यादा अच्छा लगा। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।